पहले गर्मी, फिर बारिश और अब आने वाली है सर्दी। सुबह सवेरे सर्दी के मौसम में चाय की चुस्की लेना, ठंडी बहती हवाओं को महसूस करना, पत्तों पर ओस की बूंदों को गिरते हुए देखना अपने आप में ही खूबसूरत एहसास होता है। यही वजह है कि लोगों को सर्दियां बेहद लुभाती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, सर्दी का मौसम एक तरफ जहां सुहावना होता है, वहीं अपने साथ कई बीमारियां भी लेकर आता है। ठंडे मौसम में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से खांसी, सर्दी, जुकाम और बुखार जैसी दिक्कतें ज्यादा देखने को मिलती है। ठंड के मौसम में इम्यूनिटी स्लो होने की वजह से भी हमारा शरीर इन बीमारियों से लड़ पाने में सक्षम नहीं होता। आइए आपको बताते हैं ऐसी 7 प्राकृतिक चीजों के बारे में जो सर्दियों में हमें इन बीमारियों से बचा सकते हैं। पहला है अदरक। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर अदरक अपने एंटी माइक्रोबियल और एंटी कैंसरी तत्वों के लिए भी जानी जाती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट जी मिचलाने की दिक्कत से भी राहत देते हैं, जो कि फ्लू में बहुत कॉमन है। वायरल इन्फेक्शन से बचने के लिए आप अदरक समेत कुछ मसालों को पानी में गर्म करके इसका सेवन कर सकते हैं। शहद में पाए जाने वाले एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल कंपाउंड की वजह से इसका सर्दियों में खूब इस्तेमाल होता है। ये न सिर्फ हमारी बॉडी को हाइड्रेट रखता है, बल्कि इम्यून सिस्टम को भी दुरुस्त रखता है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल तत्व हमें खांसी और गले में खराश से राहत दिलाते हैं। आप गर्म पानी में नींबू के साथ भी इसका सेवन कर सकते हैं। लहसुन। वैसे तो लहसुन को सब्जी में स्वाद बढ़ाने के लिए जाना जाता है। सर्दी, खांसी और जुकाम से बचाव के लिए इसका सेवन लाभदायक है। लहसुन में कैल्शियम, पोटेशियम और सल्फ्यूरिक कंपाउंड होते हैं, जो इन्फेक्शन फैलाने वाले बैक्टीरिया से निजात दिलाने में मददगार है। इससे हमारा इम्यून फंक्शन भी अच्छा बना रहता है। चिकन सूप। सर्दियों में चिकन सूप भी एक हेल्दी और स्वादिष्ट विकल्प है। इसे न सिर्फ पचाना आसान है, बल्कि इसमें मौजूद मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन और कैलोरी से हमारे शरीर को बड़ा फायदा मिलता है। ये इलेक्ट्रोलाइट्स और फ्लूइड्स का भी अच्छा स्रोत माना जाता है, जो बुखार और छाती में बलगम की समस्या से हमें राहत दिलाता है। योगर्ट में कैल्शियम, विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन समेत कई प्रकार की प्रोबायोटिक प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। ये सब चीजें मिलकर हमारे इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाती हैं और कॉमन कोल्ड के जोखिम को कम करती हैं। हालांकि सर्दियों में इसका बड़ी सावधानी से इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपको बलगम की शिकायत है तो इससे दूर रहने में ही भलाई है। ओट्स। क्या आप जानते हैं कि ओट्स में पानी में घुलनशील फाइबर पाया जाता है, जो हमारी कार्डियक हेल्थ को बूस्ट करने का काम करता है। इसमें मौजूद जिंक इम्यून सिस्टम को बेहतर रखता है। डाइटिशियन कहते हैं इसमें मौजूद फाइबर आंतों में इन्फ्लेमेशन की समस्या से राहत दिलाता है, जो कि पेट में ऐंठन और डायरिया जैसी दिक्कतों के लिए जिम्मेदार है। केले में भी पानी में घुलनशील फाइबर पाया जाता है, जो हमारे डाइजेशन को ठीक करने का काम करता है। इसमें कोल्ड से लड़ने वाले तमाम न्यूट्रिएंट्स और कैलोरीज होती हैं। हालांकि कुछ लोगों में ये भ्रम है कि केला खाने से जुकाम और ज्यादा बिगड़ सकता है। तो आप भी इस बार सर्दी के मौसम में इन सभी सामग्रियों को अपने भोजन में जरूर शामिल करें और अपना बेहद ख्याल रखें। निरोगी रहकर सर्दी के मौसम का भरपूर आनंद उठाएं। सेन राष्ट्र के लिए पूनम शाह की रिपोर्ट।